हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है हमारा यूट्यूब चैनल में। आशा करता हूँ सब लोग अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो हमारा जो कि स्वीटॉन कंपनी का होम थिएटर है, देख सकते हो। इसमें फ्रेंड्स, इसमें कस्टमर का कहना है कि इसमें सैटेलाइट साउंड नहीं आ रहा है। ऊपर ठीक ठाक चल रहा है, बट इसमें सैटेलाइट स्पीकर की साउंड नहीं आ रहा है। तो सबसे पहले हम इसकी एक बार टेस्ट करेंगे फ्रेंड्स। एक बार हम प्लग को ऑन कर लेते हैं। करने के बाद बहुत ही ज्यादा नॉइज आ रहा है, आपको सुन रहा होगा। ऊपर में बहुत ज्यादा नॉइज आ रहा है। इसका वॉल्यूम भी काम नहीं कर रहा है दोस्तों। और इसकी सैटेलाइट में कोई भी आवाज नहीं आ रहा है, लेकिन ऊपर में ज्यादा नॉइज आ रहा है। सैटेलाइट, मुझे लगता है सैटेलाइट ठीक ठाक है। तो एक बार ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद एक बार टेस्ट करेंगे। तो सबसे पहले सैटेलाइट को ओपन कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, चाहे तो इसे आप घर में रिपेयर कर सकते हो। पूरा स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो चलिए सबसे पहले इसे ओपन कर लेते हैं, बैक साइड को। यहाँ पर देखिए, अब इसमें ये जो साइड का जो स्क्रू है, सिर्फ इसी स्क्रू को ओपन करना है। ये बीच में जो स्क्रू होता है ना, इसे ओपन नहीं करना है। 1 2 3, इसमें 3 है, 4 है। आपको ज्यादा भी हो सकता है या फिर कम भी हो सकता है। इसमें ओपन नहीं करना है, ओनली साइड का स्क्रू ओपन करना है। तो फ्रेंड, जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो में एक लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं बहुत ज़्यादा बिजी हूँ फ्रेंड्स, इसलिए जल्दी जल्दी कर रहा हूँ। हमारा पास अभी देख सकते हो, ये दूसरा होम थिएटर यहाँ पर ये जो रखा हुआ है, ये भी दूसरा होम थिएटर, ये भी खराब है। इसे भी रिपेयर करेंगे, कोशिश करूंगा उसको भी वीडियो बनाने के लिए। और यहाँ पर ये मिक्सर मशीन ये भी पड़ा हुआ है, इसे भी रिपेयर करना है। बाहर 2 फैन, 2 फराटा फैन पड़ा हुआ है, ये पूरा रिपेयर करना है आज के अंदर। अभी टाइम भी बहुत ज़्यादा हो गया है। टाइम देख सकते हो, अभी 9 बजने वाला है, अभी 20 मिनट बाकी है। इसलिए फ्रेंड्स, थोड़ा जल्दी जल्दी करना पड़ रहा है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमारा जो कि प्रॉब्लम है, वो ऊपर पे ज़्यादा नॉइज आ रहा है। तो सबसे पहले हम इसे क्या करेंगे, ऊपर का जो स्पीकर, जो कि अंदर में जो ये ऊपर वाला स्पीकर से 2 वायर ये आ रहा है, यहाँ पर कनेक्टेड है। मैं थोड़ा अच्छे से दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो कि ये है स्पीकर की वायर, और इस पर स्पीकर की वायर यहाँ पर हमारा ये सॉकेट में लगा हुआ है। और इस सॉकेट के पास देखिए, ये वाला आईसी हमारा ऊपर की है। देखिए, हर एक होम थिएटर में सेम, ज़्यादातर सेम होता है। वो क्या होता है ना, स्पीकर की वायर जहाँ पर लगा हुआ है, उसके आसपास जो आईसी होता है, देखिए यहाँ पर ये 3 आईसी लगा हुआ है, 1 2 3। ये तीनों आईसी यहाँ पर लगा हुआ है, और इस जो कि ऊपर की कनेक्शन यहाँ पर लगा हुआ है। इसका मतलब इसके आसपास जो भी आईसी रहेगा, वही आईसी ऊपर की होगा। और इसमें पहचानने की और भी एक आसान तरीका, देखिए यहाँ पर ये जो सॉकेट है, इस सॉकेट की बैक साइड में देखिए, ये 2 वाला पिन, ये 2 पिन हमारा सॉकेट की है। और इसके बाद देखिए, सॉकेट की एक पिन यहाँ पर इस साइड पे, देखिए ये पिन हमारा ये डायरेक्ट आईसी के साथ कनेक्टेड है। देखिए ये वाला आईसी के डायरेक्ट कनेक्टेड है। तो इसमें हमें पता चलता है कि ये वाला आईसी हमारा ऊपर की है। और दूसरा, ये जो आईसी है, ये वाला आईसी यहाँ से ऐसे जाता है, जाके यहाँ से ये दूसरा आउटपुट सैटेलाइट की होता है। ये हो गया एक सैटेलाइट। दूसरा ये आईसी, ये वाला आईसी यहाँ से, ये वाला दूसरा सैटेलाइट, और ये ग्राउंड। देखिए यहाँ पर ये ग्राउंड, ये हमारा स्पीकर की ऊपर की नेगेटिव पे, ये भी यहाँ पर भी आ रहा है, ये हमारा ग्राउंड होता है। समझ गया? फिर भी एक बार अच्छे से समझ
देता हूँ। देखिए यहाँ पर ये स्पीकर की दो वायर, यहाँ पे एक हो गया नेगेटिव और एक हो गया पॉजिटिव। जो नेगेटिव है ये सैटेलाइट की स्पीकर की नेगेटिव से कनेक्टेड है, या फिर पूरा टोटल ग्राउंड के साथ ये कनेक्टेड होता है। और इसका दूसरा जो लेग है ये डायरेक्ट आईसी के साथ कनेक्टेड होता है। देखिए यहाँ पर, अब समझ गया। तो ये आईसी हमें फास्ट चेंज करना है। सबसे पहले ये आईसी चेंज करना है, इसके बाद हमारा जो कि नॉइस था वो नॉइस क्लियर हो जाएगा। इसके बाद हमें सैटेलाइट को चेक करना है, तब पता चलेगा। तो सबसे पहले इसे ओपन कर लेता है। इसे ओपन करने के लिए हम क्या करेंगे, हीट सिंक को ओपन नहीं करेंगे। चाहे तो हीट सिंक ओपन कर सकते हो, लेकिन हम एक आईसी चेंज करेंगे, इसलिए हम हीट सिंक ओपन नहीं करेंगे। जस्ट ये जो आईसी की जो स्क्रू होता है इसे ओपन कर लेंगे, एक स्क्रू। तो मैंने ओपन कर लिया। इसके बाद इसे थोड़ा सा हिलाएंगे। इसे हिलाने के बाद इसको इस साइड में जो सोल्डरिंग आयरन की मदद से इस साइड में हीट देंगे और इस साइड में खींचेंगे। इस साइड से खींचेंगे तो निकल जाएगा। तो फ्रेंड्स इस साइड से खींचने के लिए हम यूज करेंगे स्क्रू ड्राइवर। चाहे तो ऐसा भी ले सकते हो, इसी तरह का ये मैंने बना लिया था, लेकिन अभी मैंने ये यूज नहीं करूंगा। ये आपके लिए, आपको दिखाने के लिए स्क्रू ड्राइवर से इस तरह खींचेंगे, क्योंकि ये बहुत ज्यादा हीट होता है फ्रेंड्स। जब इस साइड में जब हीट लगाएंगे ना, तब नीचे की तरफ बहुत ज्यादा हीट होता है। ये वायर को हम ओपन कर देंगे। यहाँ पर थोड़ा रोजन लगाएंगे। ये रोजन होता है फ्रेंड्स। ये लगाने से क्या होता है, ये इसमें जो रंग होता है सोल्डरिंग, वो जल्दी निकल जाता है। तो फ्रेंड्स जानकारी अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, और चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी तरह का वीडियो आपको हर टाइम मिलते रहेंगे। बिल्कुल इसी तरह सोल्डरिंग आयरन की मदद से थोड़ा थोड़ा हीट करना है और नीचे की तरफ से खींचना है। तो फ्रेंड्स इसमें जो कि आईसी लगा हुआ है, आईसी की नंबर मैंने नहीं बताया, वो नंबर है वो 2030 इसमें आईसी लगा होता है। वो 2030 आईसी इसमें लगा हुआ होता है। आईसी की जो प्राइस की बात करें तो प्राइस आपको 10 से 20 रुपए के अंदर मिल जाएगा आपको। और फ्रेंड्स और एक बात, अगर आप ये भी जानना चाहोगे कि मैं रिपेयर करता हूँ तो इसका खर्चा कितना आता है, तो मैं एक आईसी 100 रुपये करके लेता हूँ। 100 रुपीज एक आईसी। अगर 2 आईसी खराब हो तो 200 रुपया। आप चाहे तो घर में रिपेयर करोगे तो आपको 10 से 20 रुपए के अंदर हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स ये आईसी हमारा निकल चुका है। इसके बाद हम लगाएंगे नया आईसी। तो फ्रेंड्स नया आईसी लगाने से पहले यहाँ पर अच्छे से क्लीन करना है, नहीं तो आईसी अंदर नहीं जाएगा। आईसी की जो लेग होता है वो लेग अंदर नहीं जाएगा। इसे क्लीन करने के लिए हम यूज करेंगे डिसोल्डरिंग। तो ये होता है दोस्तों डिसोल्डरिंग ऑयल, इसे हम यूज करेंगे अभी। ये कॉपर की होता है। अब चाहे तो अगर आपके पास ये नहीं है तो भी एक तरीका, ठीक है ओके, ये नहीं मैं अभी यूज नहीं करूंगा, मैं आपको तरीका बता देता हूँ। देखिए अगर इसी तरह का बल्ब है या फिर सुई है आपके पास,
देखिए पहले के ज़माने में मैं भी ऐसा करता था। ये सुई है, ये अभी भी पड़ा हुआ है बहुत दिनों से, जिसे यूज़ करके दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर फास्ट में क्या करना है, हीट करना है, हीट करने के बाद ये इसी तरह खुचाना है। देखिए अभी निकल लोगे तो ये होल्ड हो जाएगा ऑटोमेटिकली। ये मैं पहले के ज़माने में यूज़ करता था, लेकिन अभी ये डिसोल्डरिंग निकल चुका है। देखिए ये हो चुका है। तो फ्रेंड्स हमारा कैमरा उल्टा साइड में, इसलिए ठीक ठाक दिखा नहीं पा रहा हो। तो फ्रेंड्स एक बार अच्छे से दिखाने की कोशिश करूंगा। देखिए पूरा होल हो चुका है। देखिए ये 5 पिन है, पूरा होल हो चुका है। तो अभी हम अगर आईसी को इंस्टॉल करेंगे तो इजी नहीं बैठ जाएगा। तो आईसी को ढूंढ लेना है पास। तो आईसी किधर गया आईसी किधर गया बाबा। ये मिल गया हमें आईसी। इसका लेग थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा है, इसलिए इसको सीधा कर लेंगे। इसके बाद इसके उल्टे साइड से देखिए, इधर से बिल्कुल जैसा था वैसा ही बिठाना है। बिल्कुल इसी तरह। तो फ्रेंड्स अगर आप घर में रिपेयर कर रहे हो तो इसमें प्रॉब्लम नहीं आएगा, लेकिन हम टेक्नीशियन है इसीलिए हम इसमें थोड़ा हीट सिंक लगाते हैं। इसमें क्या होता है ना, आईसी का जो ड्यूटी बढ़ जाता है, इसमें लास्टिंग ज़्यादा होता है। ये हमारा हीट स्विंग है, जैसे कि पहले भी इसमें लगा हुआ था। देखिए ये व्हाइट वाला, ये व्हाइट वाला देखिए इसमें लगा हुआ था। इसमें आईसी लॉन्ग लास्टिंग होता है। ये हम थोड़ा सा इसमें लगाएंगे। आप नहीं भी लगा सकते हो, इसमें प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इसमें थोड़ा लास्टिंग बढ़ जाता है। तो लगाने के बाद हम सोल्डरिंग करेंगे। सोल्डरिंग करने से पहले हम इस स्क्रू को लगा लेंगे। क्यों लगाएंगे? सोल्डरिंग करने के बाद अगर इधर उधर भी हो जाए ना, तो ये स्क्रू ठीक ठाक बैठ नहीं पाएगा और सोल्डरिंग भी डिसोल्डर हो सकता है। और इसका जो मदरबोर्ड है, मदरबोर्ड का जो कॉपर रहता है ना इस साइड में, ये कॉपर पिघल जाता है। इसलिए फास्ट स्क्रू को लगा लेना है। लगाने के बाद अभी सोल्डरिंग करना है इस साइड। तो मैंने स्क्रू लगा लिया। स्क्रू लगाने के बाद अब हम इसको सोल्डरिंग करेंगे। इसमें फिनिशिंग भी बहुत अच्छा आता है। देखिए कितने अच्छी तरीके से सोल्डरिंग हो चुका है। सोल्डरिंग करते टाइम ध्यान रखना है कि एक लेग दूसरे लेग के साथ जो कि शॉर्ट ना हो जाए, आपस में शॉर्ट हो जाएगा तो इसमें ट्रांसफार्मर, आपकी जो ट्रांसफार्मर जल सकता है। शॉर्ट नहीं होना चाहिए। तो फ्रेंड्स इसके बाद हम पूरा फिटिंग नहीं करेंगे, हम जस्ट ऐसे ऑन करेंगे होम थिएटर को। तो देखिए अभी पहले जो कि इसमें नॉइज आ रहा था, वो नॉइज अभी नहीं आ रहा है। तो नॉइज तो अभी नहीं आ रहा है। अब हम क्या करेंगे, मोड को चेंज करेंगे, एफएम मोड करेंगे। हाँ एफएम मोड हो चुका है। वॉल्यूम तो फुल है लेकिन आवाज नहीं आ रहा है क्यों? तो ठीक है, कोई भी आवाज अभी नहीं आ रहा है तो हम क्या करेंगे, हम ब्लूटूथ को कनेक्ट करेंगे एक बार। तो क्या है फ्रेंड्स, ये पहले जमाने की होम थिएटर है, इसमें ब्लूटूथ नहीं है। तो इसमें हम यूएसबी ब्लूटूथ लगा दिया है। तो देखिए यहाँ पर यूएसबी शो कर रहा है। तो इसके बाद हम ब्लूटूथ को कनेक्ट करेंगे एक बार।
तो फ्रेंड्स मैंने चेक कर लिया कि सैटेलाइट में साउंड आ रहा है, लेकिन बेस में अभी भी साउंड नहीं आ रहा है आईसी चेंज करने के बाद भी। तो इसमें ज़्यादातर होता क्या है, वो आईसी चेंज करने के बाद वो ऑटोमेटिकली ठीक हो जाता है, लेकिन ओनली फॉर ये वाला पहली बार हमारा आया है कि आईसी चेंज करने के बाद भी साउंड नहीं आ रहा है। तो क्यों नहीं आ रहा है वो भी हम देखेंगे। पहले तो नॉइज बहुत ज़्यादा आ रहा था, मतलब कि स्पीकर ठीक है, लेकिन स्पीकर ठीक है, वायर भी ठीक है। ओ, हमारा वायर पे खुला हुआ है, ओपन किया हुआ है, मैंने किया था उसी टाइम, लगाना भूल गया, सॉरी दोस्तों, ये मैंने भूल गया था, अभी लगा दिया। इसके बाद और भी एक बार चेक करेंगे। हाँ, यूएसबी को लगाएंगे। हाँ फ्रेंड्स, हमारा देखिए ऊपर देख सकते हैं वर्किंग कर रहा है। तो क्योंकि हमारा ऊपर वर्किंग कर रहा है, इसके बाद हम एक बार सैटेलाइट को भी चेक करेंगे। हाँ दोस्तों, हमारा दो दो सैटेलाइट दो ही ठीक ठाक है, इसमें प्रॉब्लम नहीं है। तो हम अभी इसे फिटिंग कर देते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने पहले भी बताया था कि आईसी चेंज करने के बाद वो ज़्यादातर ठीक हो जाता है, लेकिन ये वाला प्रॉब्लम था, लेकिन प्रॉब्लम नहीं है, वो हमारा गलती था, जो कि मैंने कॉपर की क्लिप मैंने लगाना भूल गया था, इसीलिए वो प्रॉब्लम आ रहा था। मैंने बताया था ना, जिससे हमारा पहली बार ऐसा हो रहा था, तो देख लिया आपने। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पे अगर पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।